Good morning, dear friends. Today, once again, we will start with our moving charges and magnetism. So, up till now, we have discussed starting from the conductor. Today, I will take some overview because when my doubt session was going on, many students asked different queries about that. So, I must share with you something about that. So, the motto or the reason behind setting this topic in your syllabus is to find out the properties which we observe when the current will pass through the conductor. So this topic has already explained about how the current carrying conductor will be responsible for magnetic field. So, beta, at start we studied about the Biot-Savart's law, everything about that. Then we studied about the Ampere's circuital law. And by studying these two laws, we have tried to inculcate everything about the magnetic field due to the conductor. Now, as you know, we have used the straight conductor. We have also used the conductor in the form of loop. So, pehle beta, we have studied the solenoid. So, that was like this. Now, suppose what will happen if I will take this solenoid and if I will wound it in this form, suppose any turn, no problem. So actually it is a solenoid, but suppose if I'll wound it like that, then it is a special solenoid which is called as, it will become my special solenoid and it will called as a toroid. So it will called as a toroid. So solenoid or toroid, what difference kya hota hai? So if I will take a solenoid and if I will wind it circularly, matlab aisa to karunga hi main, and if I will wind it totally, then it will be taking a shape of a toroid. So we shall discuss today more about the magnetic field due to a toroid. Okay, so first of all, let me draw the diagram for a toroid. So, for toroid, we may consider three layers. How we may consider three layers? Let me show you. So, for that sake, I have to draw the diagram for the given required setup. I'll do that. Wait for a while. So, pehle kya lete hai? Toroid ka ek shape bana lete hai. इसीलिए आपके सामने कर रहा हूँ, मतलब आपको समझ में आए मैं क्या कर रहा हूँ. ऐसा नहीं है पहले डायग्राम बना के रखा है ना, आपके सामने निकालूंगा तो यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम गोइंग टू डू. ओके, एक सर्कल बनाया मैंने. टोरॉइड कैसे निकालते हैं वो दिखाता हूँ आपको. आई एम ट्राइंग टू शो यू हाउ टू ड्रॉ इट. और एक छोटा वाला अंदर में सर्कल बना लिया. ओ सॉरी, ये तो हाथ से ही बनाऊंगा मैं अभी. इसको थोड़ा नीचे जाना चाहिए. सो ये बन गया अपना टू सर्कल्स और इसके बीचों बीच और एक बना देता हूं मैं, है ना बेटा. ठीक से ध्यान से देखो बेटा, ये पूरा आपको समझाने के लिए आपको सामने, आपके सामने मेरे को आपको दिखाना पड़ेगा. आर गेटिंग माय पॉइंट? सो दैट वॉज ऑल अबाउट द सेटअप. अभी सेटअप को क्या करेंगे देखो. अभी हम क्या करेंगे, इसको आउटर पार्ट बोलेंगे. तो तीन पार्ट में इसको डिवाइड करते हैं. ये बन गया आपका आउटर पार्ट. और ये इनर पार्ट बनेंगे. फटाफट बना देता हूँ मैं उसको, टाइम पास नहीं हो जाएगा, है ना. तो ये बन गया इनर.
and this I will call it as a center. I will call this to be center C, suppose. और इस डिस्टेंस को, ये जो डिस्टेंस है आपका, इसको मानता हूँ मैं R. डिस्टेंस को कितना मानता हूँ मैं R. मेरे साथ साथ आप भी अपनी नोटबुक में डायग्राम बना सकते हैं. अभी मैंने क्या किया, व्हाट आई डिड, आई हैव टेकन वन कंडक्टर, एक कंडक्टर लिया मैंने, और जैसे सोलेनॉइड को वाइंडिंग करते हैं वैसे ही उसको वाइंड किया. तो सपोज मैंने यहाँ से एक कंडक्टर लिया और ऐसे उसको वाइंड किया. Are you able to understand what I'm going do? I'm going to do what I'm doing. Okay, is that I'm taking the wire and winding it onto the surface. गया अंदर से, फिर से बाहर आया, फिर से यहाँ से बाहर आया, फिर से यहाँ से बाहर आया, ऐसा इसको वाइंडिंग पूरा करता हूँ मैं. सो ये बन गया मेरा टोरॉइड. तो दिखने में ये सोलेनॉइड जैसा ही दिखेगा, दिखने में ये आपके सोलेनॉइड जैसा ही दिखेगा. खाली मैंने क्या किया, एक सोलेनॉइड लेके, मतलब आप ऐसे कर सकते हो, ये आपका सोलेनॉइड बन गया पूरा लंबा वाला, और आपने उसको क्या किया, उसको ऐसा मोड़ के ऐसा सर्कुलर में बना दिया अगर, तो आपका बन जाएगा टोरॉइड. यही फिगर उधर बनाया मैंने. तो ये ना बनाते हुए वो क्यों बनाया मैंने, वो मैं आपको बताता हूँ. तो ये सेम है, ये छोटा वाला है, इसका बड़ा वाला ये है. तो अगर मैं इसके लिए आप और एक आपको डायग्राम बना के दूं, देन आई विल बी एबल टू अंडरस्टैंड द करंट ओवर देयर. तो मैं सरफेस लेता हूँ, इसको बोलता हूँ सरफेस वन, इसको बोलता हूँ सरफेस टू ये वाला, और इसको बोलता हूँ सरफेस थ्री. तो मेरा सरफेस वन क्या हो जाएगा, वो बन जाएगा इनसाइड, उसको क्या बोलता हूँ इनसाइड. ओके, उसमें आर जो है मेरा वो ये बन जाएगा, इसको बोलता हूँ मैं आर लेस देन आर. I'll write R less than R. ये जो सरफेस है यहां का एक पॉइंट लेता हूं, ये बन जाएगा R greater than R, वो सरफेस 3 बन जाएगा आउटसाइड. और ये जो 2 है, 2 सरफेस 2 विल बी ऑन on the surface. इसके लिए लिखूंगा मैं R equal to R. तो ये तीन मेरा सरफेस बन गया. This is very important. तो टोरॉइड के लिए मेरा कितना सरफेस बन गया, टोरॉइड के लिए मेरा कितना सरफेस बन गया, तीन सरफेस बन गया मेरा, है ना. तो अभी क्या करेंगे बेटा, अभी ये जो है इसका एक दूसरा फिगर मैं बना के दिखाता हूँ. अलग सा बनाने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी आपको दिखाने के लिए आई वॉन्ट टू शो यू क्या होता है. क्या आउटर हो गया, ये इनर हो गया, ये बीच वाला हो गया. तो अभी क्या कर सकते हैं, पहले हम फर्स्ट वी हैव टू फाइंड आउट व्हाट इज द करंट विच इज फ्लोइंग थ्रू द कॉइल. कॉइल मीन्स वॉट एवर इट इज देयर, इन वॉट वे द करंट इज फ्लोइंग. वो समझ जाने के बाद अपन को क्या देखना पड़ेगा, उसका डायरेक्शन कैसा है. तो वो दिखाने के बाद डायरेक्शन दिखा सकते हैं. सपोज मैंने अभी यहाँ से कैसे किया है बेटा, यहाँ से सपोज मेरा करंट ऐसे जा रहा है और यहाँ से वापस आएगा, तो यहाँ पे ये अंदर जाएगा ना, ये ऐसे करूँगा ना मैं, तो यहाँ से बाहर आएगा वैसे अंदर जाएगा. तो इनसाइड के लिए मैं क्या बनाऊंगा, क्रॉस बनाऊंगा.
what I will do for inside, I'll make cross. जितना क्रॉस इनसाइड में बनाऊंगा उतना ही क्रॉस आउटसाइड में बनाऊंगा, उतना ही डॉट में आउटसाइड बनाऊंगा. क्यों? बिकॉज वॉट एवर द करंट विल गो हियर ना, द सेम विल कम आउट. सो दैट इज देयर. सो ये बनाऊंगा मैं ऐसे. तो ऐसे फटाफट इसको बना दे जाता हूँ मैं. आई विल नॉट वेस्ट योर टाइम इन दैट. आउटसाइड पे क्या बना सकता हूँ मैं? डॉट बना सकता हूँ. थोड़ा थोड़ा दूर दूर बनाऊंगा मैं इसको, ज़्यादा नहीं बनाऊंगा. जितना अंदर बना है उतना ही डॉट. अभी मैं ऐसा गिन के नहीं बना रहा हूँ, बट उतना ही डॉट आपको बनाना है. मतलब आपको समझ जाएगा कि वायर यहाँ से अंदर जा रही है, यहाँ से बाहर है, यहाँ से अंदर जा रही है. तो मतलब ये ऐसा जो रोटेशन है आपका, ये अंदर जाएगा, यहाँ से बाहर आए, यहाँ से फिर अंदर जाएगा, बाहर आएगा. ऐसा रोटेशन करते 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 मैं आऊँगा. ओके, नाउ वॉट विल हैपन फॉर दैट? अभी किसी एक टर्न के लिए, किसी एक टर्न के लिए आप क्या दिखा सकते हो? करंट तो दिखा सकते हो आप. ऐसे बन गया ये, ऐसे ऐसे बन गया. तो अगर आप करंट ऐसे जा रहा है, ऐसे, क्योंकि ये ऐसा बन जाएगा ना, रिगेटिंग में पॉइंट, ये ऐसे बन जाएगा. अगर ये ऐसे बन रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे आएगा हर एक कंपोनेंट के लिए? सो आई विल कंसीडर अ स्मॉल एलिमेंट. यहाँ पे कंसीडर करूँगा मैं, क्या करूँगा? कंसीडर एक स्मॉल एलिमेंट करूँगा. कितना बोलूँगा उसको? डीएल बोलूँगा. तो यहाँ से करंट अंदर जा रहा है, यहाँ से बाहर आ रहा है, मतलब डीएल कैसे बनेगा? डीएल और मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में बनते जाएगा. तो मेरा मैग्नेटिक फील्ड कैसे हो जाएगा? इधर हो जाएगा. और वो मैग्नेटिक फील्ड वो बन जाएगा ऑन द सरफेस, वो बन जाएगा ऑन द सरफेस. वो बनाने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा? मेरे को यूज करना पड़ेगा एम्पियर्स सर्किटल लॉ. तो पहले क्या करो आप, ये डायग्राम जो है इसको बना के लो. इसके बाद मैं इसको हटाऊंगा और यहाँ पे वी विल ट्राई टू मेक द डेरिवेशन फॉर द मैग्नेटिक फील्ड, टोटल मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू अ टोरॉइड. तो मैं आपको बोलता हूँ पहले ये, मैं बाजू हटता हूँ इसका, पहले स्क्रीनशॉट लेके आप अपने बुक में इसका डायग्राम बनाओ. हो गया बेटा? ओके ठीक है. अभी हम बनाते हैं इसका डेरिवेशन के लिए, ट्राई करते हैं कैसा आएगा. तो अगर केस वन आ जाएगा आपका, अगर आपका केस वन आता है तो केस वन के लिए मेरे को कितना मैग्नेटिक फील्ड मिलेगा वो देखता हूँ मैं. So, to calculate the magnetic field, what we will do? In order to calculate the magnetic field, we will apply Ampere's circuital law. Simple एकदम. Applying Ampere's circuital law. Ampere's circuital law उसको apply करेंगे. वो कैसे करने का है? तो एम्पियर सर्किट लॉ आपका मालूम है आपको, इंटीग्रेशन बी डॉट डी एल इज इक्वल टू म्यू नॉट टाइम्स आई. तो ये कल भी बताया था आपको, इंटीग्रेशन बी डॉट डी एल विल बी इक्वल टू म्यू नॉट टाइम आई. तो ये इसको बनाते बनाते अपन को वी हैव टू कैलकुलेट द टोटल मैग्नेटिक फील्ड फॉर ऑल सर्फेसिस. मैंने सर्फेस वन बताया था, कैसे बताया था? इनसाइड. तो ये मैंने कितना लिया था? R लिया था. इसको मैंने कितना बोला था? R लेस देन R बोला था. और अगर मैं आउटसाइड देखता हूँ बाहर, तो इधर बोला था R ग्रेटर देन R. इसको 1 बोला था, इसको 2 बोला था, इसको 3 बोला था. तो पहले लेते हैं सरफेस 1, नंबर 1 मेरा सरफेस 1. तो देखते हैं सरफेस 1 के लिए क्या होता है. तो सरफेस 1 के लिए आपको क्या मिलेगा? सरफेस 1 के लिए, फॉर द सरफेस 1 You will try to apply that. Okay. सर्फेस वन कहाँ पे? तो मैं एक एम्पेरियन लूप बनाऊंगा, एक ऐसा ऐसा उसके लिए. तो बेटा विल यू एक्सप्लेन मी, विल यू टेल मी दैट फॉर द गिवन सरफेस वेदर ऑन द एम्पेरियन लूप
Is there any current present here? No, there is no current present. Second, surface 3 ले लो. Inside में is there any current present? अंदर वाले surface में तो उसको ampere loop कैसे बन जाएगा? ऐसे बन जाएगा. कैसे भी ले लो, ऐसे ले लो, उल्टा ले लो, ऐसा कुछ भी नहीं. तो ये मैंने एक ampere loop बनाया, ये वाला ऐसे, सपोज ऐसे ऐसे ले लो इसको. यहाँ पे एक ampere loop ऐसे लिया और यहाँ पे एक ampere loop लिया. तो फॉर सरफेस वन एंड सरफेस थ्री देयर इज नो करंट. इसको इससे रिलेट मत करो, इसको इससे रिलेट मत करो. क्योंकि एक काम करते हैं, आपको वो भी बता देता हूं. सरफेस वन के लिए क्या हो जाएगा, ये मैंने बताया ना, टोटल करंट गोइंग इन इक्वल टू टोटल करंट कमिंग आउट. यहां पे जितना अंदर जा रहा है उतना ही बाहर आए. तो मेरे को एक चीज बताओ बेटा, जो मेरा करंट जा रहा है यहां से अंदर में जा रहा है ऐसा, उतना ही करंट बाहर है. तो उसने उसको कैंसिल कर दिया. तो आई वन प्लस आई टू आई थ्री आई फोर ये जो सब हो जाएगा आपका, जो जो करंट है उतना ही आपका बाहर मिल रहा है. तो टोटल करंट विल बी क्या हो जाएगा, टोटल करंट गोइंग इन इक्वल टू टोटल करंट कमिंग आउट. सो नेट करंट आई विल बी जीरो. तो मेरा इंटीग्रेशन बी डॉट डी एल इज इक्वल टू जीरो. इसका मतलब कितना बन जाएगा, बी डी एल कितना आ जाएगा, 2 पाई इंटू आर विल बी इक्वल टू जीरो. तो मेरा बी कितना बन जाएगा, जीरो बन जाएगा. सो मैग्नेटिक फील्ड आउटसाइड द टोरॉइड विल बी जीरो. लेकिन इसके लिए अपन को वी हैव टू ऑलवेज कीप इन माइंड वन थिंग. तो आपको क्या याद रखना होगा, वी हैव टू कीप इन माइंड वन थिंग इज दैट वेरी इंपॉर्टेंट. ये आपके नोटबुक में नोट डाउन करके रखो. टर्न्स मस्ट बी क्लोजली वाउंड. मतलब ये जितना क्लोजली हो जाएगा, आपको कैसे निकालना पड़ेगा इसको दिखाता हूं, यहां पे करके दिखाता हूं. ये गया तो ऐसे ऐसे करना पड़ेगा, एकदम नजदीक बनाना पड़ेगा उसको. अगर आप उसको नजदीक बनाते हो तो क्या बन जाएगा बेटा, दो टर्न के बीच में, क्योंकि ऐसा होता है ना, एक टर्न मैंने ऐसा लिया तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे बन जाएगा, ये ऐसे बन जाएगा ना बेटा. अरे यस और नो, तो वो भी दिखाता हूं आपको, वो दिखाने के बाद आपको समझ में आएगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट, वो मैं आपको सेपरेटली बताता हूं. सपोज ये दो टर्न ले लो, एक हो गया और एक हो गया, तो क्या हो जाएगा बेटा, ये वाले का लेफ्ट ले लो और ये वाले का राइट ले लो. मतलब ये वाले का इधर का देखो सरफेस, तो मैं इसको ऐसे दिखाता हूं, और ये वाले का इधर का सरफेस देखो, ये इसको ऐसे दिखाता हूं. मतलब आई डोंट हैव दैट, सी फॉर एग्जांपल, मेरे पास ये दो सरफेस है बेटा. हाँ, मेरे पास ये दो सरफेस है. तो एक में आप ये इधर का सरफेस ले लो, ये हो गया, तो इसको ये दिखाया मैं, ये इधर वाला सरफेस ले लो, और दूसरे वाले का ये वाला सरफेस ले लो, तो बन जाएगा ये. अभी करंट ले लो, करंट कैसे बनता है दिखाता हूँ. अगर मैं ऐसे जा रहा हूँ, ऐसे ऐसे करते जा रहा हूँ, मतलब इसके लिए अगर मैंने यहाँ से देखा, देखो मैं कैसे जा रहा हूँ, मैं ऐसे जा रहा हूँ, तो सामने वाले के लिए करंट कैसे है, एंटी क्लॉकवाइज. तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ आएगा. तो बेटा क्या ये बन जाएगा ऐसे,
ऐसे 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 ऐसे, आर यू गेटिंग माई पॉइंट? तो ऐसा बनेगा। और इसके लिए ऐसे ही आएगा, लेकिन देखूंगा मैं इस साइड से, क्योंकि इधर का ये सरफेस, तो मेरे को ये ऐसा बन गया। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? तो उसके इस सरफेस के लिए ऐसे बनेगा, और करंट तो सेम है, वही जा रहा है। तो अगर वो कर रहे हैं तो नेट, वेरी सॉरी, वन मिनट। हाँ, ये करंट ऐसे जा रहा है ना, एक मिनट। तो क्या हो जाएगा बेटा, ये ऐसे गया ना, हाँ, तो ऐसे गया, तो यहां से ऐसे हो जाएगा। ओके, आर यू गेटिंग मी? कमिंग इन, और वहां से मेरे को कैसे दिखेगा? देखो देखो, एक बार फिर से देखो, ये ऐसे हो रहा है। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? तो मेरे लिए यहां से देखूंगा तो ऐसे, बराबर, ये ऐसे ऐसे, देखो हाँ, मैं ऐसे ही कर रहा हूं, अभी इधर आ रहा हूं, तो अभी मेरे के लिए यहां पे ऐसे हो जाएगा। तो मतलब ये भी कैसे हो जाएगा, हाँ, तो दिखने के लिए आपको एकदम सिंपल में दिखाना है, तो करके दिखाता हूं अभी। ये सरफेस है मेरा, करंट कैसे यहां से देखा मैंने, मैं ऐसा कर रहा हूं, ऐसा यहां से देखा तो ये क्या बन गया, ऐसा दिखाता हूं आपको, ये क्या बन गया, यहां से देखा तो एंटी क्लॉकवाइज कमिंग आउट, तो यहां से आउट हो रहा है। लेकिन सेम टाइम अगर मैंने यहां से देखा तो क्या बन जाएगा, क्लॉकवाइज बन जाएगा बेटा, तो गोइंग इन उसके लिए। तो अगर मैं ऐसे दो सरफेस ले लूं, तो उन दो सरफेस के लिए, इसके लिए कमिंग आउट बन जाएगा, इसके लिए गोइंग इन बन जाएगा। तो क्या हो जाएगा, वो बीच वाला खाली जो है मैग्नेटिक फील्ड वो बच जाएगा, और क्लोजली बाउंड है तो ये इसको कैंसिल करेगा। तो देयर विल नॉट बी एनी मैग्नेटिक फील्ड कमिंग आउट ऑफ द सरफेस ऑफ द टोरॉइड, सो टर्न्स मस्ट बी क्लोजली बाउंड, सो दैट there will not be magnetic field out of the surface, चाहे नीचे हो चाहे ऊपर हो, मतलब चाहे इन हो चाहे आउट हो, उसके लिए आपका मैग्नेटिक फील्ड नहीं हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए ऐसी चीज है। तो अगर आपका मैग्नेटिक फील्ड उधर नहीं है, तो देर इज नो करंट ऑल्सो, और देर इज नो मैग, तो ये इधर मैंने इसको प्रूव कर दिया, इसको इधर मैंने प्रूव कर दिया, लेकिन एक्चुअली होता क्या है, इधर करके दिखा है आपको। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? तो ये बन गया सरफेस वन के लिए। अभी जाते हैं सरफेस टू के लिए। ओके, सो क्या मैं करता हूँ, ये इसको नोट डाउन करके रखो, मैं बाजू हटता हूँ और बाद में इसको हटा के सरफेस टू करता हूँ। और बेटा ओके, अभी बनाते हैं सरफेस टू। अभी बनाते हैं सरफेस टू। सरफेस टू तो एकदम सिंपल है, ऐसे नहीं, ऐसे कर। अभी मेरे को बताओ, सरफेस टू के एरिया के अंदर कोई करंट है क्या? इज देर एनी करंट? नो। सो यहां पे क्या रीजन लिखोगे? देर इज नो करंट इन द एनक्लोज्ड एरिया ऑफ सरफेस टू, नहीं अभी सरफेस थ्री बोलते हैं ना इसको, ये थ्री, सॉरी मैंने पहले आपको कौन सा बताया था? ओके, पहले हमने सरफेस वन लिया ना, तो ठीक है, इसको वन बोलते हैं, इसको टू बोलते हैं, इसको थ्री बोलते हैं, सरफेस थ्री। तो देर इज नो करंट इन द एनक्लोज एरिया ऑफ द सरफेस थ्री। ये इसको देखो, ये मैं दिखाना चाहता हूँ। अगर I जीरो है तो फिर से मेरा क्या बन जाएगा, B डॉट डी एल म्यू नॉट I, तो B इंटू टू पाई आर, ये फिर से टू पाई आर बन जाएगा, ये जीरो बन जाएगा, तो मेरा B कितना बन जाएगा, जीरो। सो इन फर्स्ट केस ऑल्सो वी हैव स्टडीड दैट देर इज नो नेट करंट। नेट करंट क्यों नहीं है? बिकॉज द टोटल करंट कमिंग इन, इसको तो एनक्लोज है, इसमें एनक्लोज करंट है द सरफेस वन से,
सरफेस वन में इनफ्लोज करंट है, क्योंकि करंट गोइंग इन और करंट कमिंग आउट दोनों भी है, लेकिन क्या हो रहा है, करंट जितना करंट गोइंग इन है द सेम कमिंग आउट करंट भी उसमें है. इसीलिए फॉर सरफेस से वन, अभी मैंने उल्टा लिया है, वन टू थ्री किया है, पहले आपको दिखा था मैं वन टू थ्री किया था, वो समझ के लो थोड़ा सा. तो सरफेस वन के लिए क्या था, वॉट एवर इज द करंट गोइंग इन द सेम करंट वॉज कमिंग आउट, सो टोटल करंट वॉज जीरो. तो पहले के लिए रीजन कैसा दे दो, आउटसाइड को, तो आउटसाइड को अमाउंट ऑफ करंट गोइंग इन इक्वल टू अमाउंट ऑफ करंट आउट, सो नेट करंट वॉज जीरो. अभी इनसाइड के लिए क्या बोला हमने, इनसाइड के लिए लिखा देर इज नो करंट इन द enclosed एरिया ऑफ द सर्फेस. सर्फेस थ्री के लिए तो अंदर तो करंट नहीं है, जो करंट है वो बाहर ही है. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? ओके, नाउ यहां पे अभी यहां के लिए क्या है, यहां के लिए अगर देखोगे तो यू विल नॉट गेट जीरो करंट, यू विल नॉट गेट जीरो करंट. नाउ यहां पे अगर आपको देखना है देन जो करंट आप यहां कर रहे हो, मतलब जो मैंने आपको बताया था, मैंने यहां से ऐसे इसको किया ऐसे किया, तो जितना करंट आप इधर देते हो वो बन जाएगा आपका करंट आई. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? ओके, क्यों वो क्यों हो जाएगा वो भी दिखाता हूं. मेरा सरफेस कैसे बन जाएगा, एकदम इंटरेस्टिंग है बेटा, आपने अगर ठीक से इंटरेस्ट से लिया तो इतना इंटरेस्टिंग है कि आपको, आप दूसरे को भी समझा सकते हो. सरफेस टू, सरफेस टू के लिए देखो, सरफेस टू के लिए, सरफेस टू के अंदर एक ही डायरेक्शन में करंट है. समझ गए क्या बेटा, ये तो फंडा है. सो नेट करंट फॉर एरिया एनक्लोज्ड बाय सरफेस टू इज नॉट जीरो, आई इज नॉट इक्वल टू जीरो. क्यों नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि यहां पे जो करंट है, यहां पे जो कुछ करंट है अपना, उसको हम ले सकते हैं क्या, नहीं. क्यों, इट इज आउट ऑफ द एम्पेरियन लूप. और हमने क्या सीखा है, जो कुछ है वो करंट लूप ने खुद एनक्लोज करना चाहिए. जैसे यहां पे लिखा है, नहीं ये पूरा करंट इसके आउट में था इसलिए हमने वो करंट नहीं लिया, इसके लिए पूरा करंट इन में था लेकिन एक अंदर जा रहा था एक बाहर आ रहा था इसलिए उसका करंट जीरो था. यहां पे एक करंट इसके बाहर है एक डायरेक्शन और एक डायरेक्शन इसके अंदर है. तो कहीं ना कहीं समवेयर वी विल फाइंड दैट वी नीड नॉट टू टेक दिस करंट. तो अपन को कितना मिलेगा, ये जो करंट ये अंदर में बनाया मैंने, वॉट एवर करंट आई हैव डन कंप्लीटेड विद दिस, दैट करंट विल बी माई टोटल करंट. अभी वो कितना करेंगे वो देखने के लिए भी आपको थोड़ा सा उसका कैलकुलेशन करना पड़ेगा. ओके, अभी तो इसको मैं हटा देता हूँ. इंस्टेड ऑफ दिस आई विल मेक स्मॉल डायग्राम फटाफट. ओके, स्मॉल डायग्राम बनाता हूँ. स्मॉल डायग्राम के लिए सपोज मैंने इसको टू बनाया, इसको वन बनाया, इसको थ्री बनाया, इसको आर बनाया, बाकी आपको मालूम है सब. तो इसको क्रॉस बनाया, क्रॉस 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 क्रॉस, इसको मैंने डॉट बनाया, डॉट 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 डॉट, बस इतना ही काफ़ी है समझने के लिए. और इसको आर ग्रेटर देन आर बोला और इसको आर लेस देन आर बोला. तो अभी क्या है, सो लेट आई इज इक्वल टू करंट पर यूनिट लेंथ, करंट पर यूनिट लेंथ. तो कहीं पे भी मेरा टोटल करंट कितना हो जाएगा, टोटल करंट, तो करंट पर यूनिट लेंथ में आई ले लूंगा. टोटल लेंथ कितना बन जाएगा, 2πr, बराबर. आर गेटिंग माय पॉइंट? और पर यूनिट टर्न भी बोलूंगा,
तो एक टर्न में एक यूनिट के लिए, यूनिट लेंथ के लिए मैं फिर से बता देता हूं आपको, I को कैसे बताता हूं, करंट पर यूनिट लेंथ पर यूनिट टर्न, एक टर्न के लिए, एक टर्न के लिए कितना हो जाएगा, तो मेरा टोटल कितना बन जाएगा, टोटल ऐसे बन जाएगा, टोटल करंट लेने लेते समय मैं ऐसा ले सकता हूँ, कैसे, आई ले लूँगा उसको टोटल सरफेस, इसका ये कितना बन जाएगा, सरफेस नहीं, इसका सरकमफरेंस कितना बन जाएगा, आर बन जाएगा, इसको मैंने आर लिया है बराबर, और ये एकदम छोटा लिया है, तो आप बोल सकते हो सर यहाँ पे आपका आर था, आपने आगे कैसे बनाया उसको, तो ऐसी बात नहीं है, वॉट एवर वी आर कंसिडर दैट इज वेरी स्मॉल, ऐसे एकदम छोटा छोटा उसको बनाते, इसके लिए वो, उसके लिए अप्रोक्सीमेशन मैंने आर रखा, और इसको बोलता हूं मैं एन, नंबर ऑफ टर्न्स, समझ गए, ये करंट पर यूनिट लेंथ पर यूनिट टर्न, ये बन गया टोटल लेंथ और ये बन गया टोटल टर्न, तो नाउ वी कैन अप्लाई बेटा, अप्लाइंग एम्पियर्स सर्क्यूट लॉ, क्या बन जाएगा बेटा, इंटीग्रेशन बी डॉट डी एल विल बी इक्वल टू म्यू नॉट इंटू, ये कितना, आई इंटू टू पाई आर इंटू एन, तो ये बन गया मेरा टोटल करंट, और अप्लाई करने के बाद ये मेरा फॉर्मुलेशन बन गया, फिर से देखो इसको अगर चाहिए तो, इसको नोट डाउन करके लीजिए बेटा, तो बाद में क्या होता है बेटा, ये जो है इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा, b इंटू टू पाई आर विल बी इक्वल टू म्यू नॉट आई टू पाई आर इंटू एन, और ऐसा करते मेरे को टोटल मैग्नेटिक मिल जाएगा, मिल जाएगा म्यू नॉट एन आई, सो दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू टोरॉइड, तो ये बन गया डेरिवेशन फॉर द मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू टोरॉइड, सो दिस डेरिवेशन कम्स 100% फॉर द बोर्ड, अगर डेरिवेशन नहीं आता है तो आपको 100% देर इज अ प्रॉब्लम आस्ट ऑन द बेसिक्स ऑफ द टोरॉइड, कॉम्पिटिटिव से ज़्यादा बोर्ड के लिए ये आपको मोर टाइम्स को आता है, तो आपने देखा होगा, यू हैव बीन नोटिस्ड दैट फॉर सोलेनॉइड ऑल्सो वी हैव टेकन द फॉर्मूला फॉर द मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू सोलेनॉइड, दैट वॉज द फॉर्मूला म्यू नॉट एन आई, और अभी हमने टोरॉइड अगर देखा, तो अगर कहीं पे भी अपने को टोरॉइड भी देखना है तो टोरॉइड के लिए भी अपने को क्या मिलता है, वी आर गेटिंग द सेम फॉर्मूला म्यू नॉट एन आई, और आपको एक चीज़ ध्यान में रखना होगा, क्या, तो टोरॉइड के लिए एक एक पॉइंट आपको बताते जाता हूँ मैं, वो पॉइंट आप अगर चाहिए तो नोट डाउन कर सकते हो, तो टोरॉइड को क्या बता सकते हैं, टोरॉइड विल बी द क्लोजली वाउंड सोलेनॉइड इन द फॉर्म ऑफ अ सर्क्यूलर लूप, एक सर्क्यूलर लूप लेके वहां पे अगर हम क्लोजली वाइंड करेंगे सोलेनॉइड को तो बन जाएगा टोरॉइड, गेटिंग माई पॉइंट, आर विल बी टेकन एज द डिस्टेंस ऑफ द टोरॉइड, मीन्स दैट आउटर पार्ट, आउटर इनर वो कुछ भी ज़्यादा नहीं है, उसको एकदम छोटा बनाएंगे, जो पार्ट बनाओगे आर मिलेगा उसका डिस्टेंस, वो आर बन जाएगा, और आपको दो सरफेस मिल सकते हैं, आउटसाइड, आउटसाइड मतलब एक्चुअली आउटसाइड इनसाइड मतलब दोनों भी आउटसाइड ही है उसके, क्योंकि वो ऐसे बन जाएगा ना, तो ये भी क्या, वो आउटसाइड ही बन जाएगा, लेकिन एक आउटसाइड सरफेस के लिए आपको लगेगा आर ग्रेटर देन आर, अंदर वाले सरफेस के लिए आप कहीं पे भी ले सकते हो आर लेस देन आर, और वो करके आपने बनाना है, तो इन शॉर्ट आपको फटाफट बता देता हूँ, ज़्यादा कुछ आपका टाइम नहीं ले लूँगा, तो इसको आर बोलो, तीसरी बार बता रहा हूँ, इसको आर लेस देन आर बोलो, इसको आर ग्रेटर देन आर बोलो, बराबर, जितना करंट यहाँ पे आप निकालोगे उतना ही करंट वहाँ से बाहर आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ पे बताता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ,
तो अभी r ग्रेटर देन r के लिए क्या बन जाएगा बेटा, फिर से देखो एक बार, r ग्रेटर देन r के लिए I इज इक्वल टू जीरो, क्यों, एम्पेरियन लूप जो है करंट इन इज इक्वल टू करंट आउट, सो I नेट कितना बन जाएगा अपना, जीरो बन जाएगा, ये यहाँ के सरफेस के लिए, ये जो पूरा आपने बनाया है इसके लिए ये बन जाएगा। अगर आपको लेना है r लेस देन r के लिए, r लेस देन r के लिए क्या करना है आपको, r लेस देन r के लिए यहाँ पे अंदर में आपको करंट बनाना पड़ेगा, इधर क्या लिखोगे डायरेक्टली I जीरो, नो करंट इन द एनक्लोज्ड एरिया, एकदम सिंपल आपको देखने के लिए बोल रहा हूँ, ये सब मैंने डिराइव करके आपको ऑलरेडी दिखा है। तो ऐसा करके ये दो सरफेस के लिए आप बना सकते हो जीरो, और अंदर के लिए आपका क्या बन जाएगा, अंदर के लिए खाली द करंट एनक्लोज्ड इनसाइड दैट सरफेस यू विल टेक, आउटसाइड दैट सरफेस यू विल नॉट टेक, एंड देन यू विल अप्लाई द एम्पियर सर्किट लॉ, एंड लास्टली वॉट एवर यू वॉन्ट टू गेट इट दैट यू विल गेट इट। करते समय आपको ध्यान में रखना है एक चीज़, वो है करंट की। तो करंट कैसे होना चाहिए, पहले लेते समय आपको क्या लेना है, करंट पर यूनिट लेंथ पर यूनिट टर्न, तो नंबर ऑफ टर्न n बन जाएगा इन टू आई, मतलब वो पर यूनिट लेंथ हो जाएगा, इसको पूरा 2 पायर से मल्टीप्लाई किया तो आपको मिलेगा टोटल करंट, टोटल करंट बन गया I इंटू टू पायर इंटू एन, उसको इक्वेट करने का B डॉट dl से इंटीग्रेशन, उसका इंटीग्रेशन कंप्लीट करोगे तो dl का इंटीग्रेशन आएगा 2 पाई r, यहाँ से 2 पायर कैंसिल हो जाएगा और आपको सिंपली मिलेगा म्यू नॉट एन आई। सो फ्रेंड दैट वॉज ऑल अबाउट द असेंबली विच इज कॉल्ड एज टोरॉइड। तो आप पूछोगे सर टोरॉइड का यूज क्यों होता है, तो आपने देखा है, आपने ये देखा है कि अगर मैंने एक टोरॉइड लिया तो बेटा जो टोरॉइड है उसके अंदर में और बाहर में ये किसी भी एरिया में आपको मैग्नेटिक फील्ड नहीं मिलेगा, है ना बेटा, यहाँ पे देखो और अंदर में देखो, यहाँ पे आपको मैग्नेटिक फील्ड नहीं मिलेगा, तो ना के बराबर है। तो ऐसी ज़रूरत होगी, अगर ऐसी ज़रूरत है आपको कि आपको उस रीजन के लिए खाली क्या बनाना है, मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, उस रीजन के लिए ही मैग्नेटिक फील्ड चाहिए, तो आपने अगर कंप्यूटर का SMPS देखा होगा, आई डोंट नो वाई दे आर यूजिंग SMPS, में मैंने ये देखा है किसी के ऊपर नहीं बाइंड करती, ऐसा खुला होता है, तो कहीं पे भी यहाँ पे क्या होगा, ये मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो समवेयर आई थिंक देर इज वन मोर, एक टर्म होती है आपको बाद में आएगा, एडी करेंट्स वगैरह, वो रोकने के लिए वगैरह इसका यूज होता है, मैनी थिंग्स आर देयर, एंड टोरॉइड इज वाइडली यूज इन मैनी अप्लायंसेस, जहाँ पे आपको मैग्नेटिक फील्ड का ज़रूरत होता है लेकिन एक लिमिटेड पॉसिबल लाइन के लिए, एरिया के लिए, तो उसको टोरॉइड के अंदर रख के आप यूज़ कर सकते हो, जिसका इफेक्ट बाहर नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमने देखा है आउटसाइड एनी सरफेस ऑफ द टोरॉइड देर विल नॉट बी एनी मैग्नेटिक फील्ड। सो दैट वॉज ऑल अबाउट द टोरॉइड। तो अभी आज का और अपने टॉपिक का लास्ट पॉइंट हम सीखेंगे, लास्ट बट नॉट द लिस्ट, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट इज यूअर साइक्लोट्रॉन। बोर्ड के लिए 100% आता है, अगर टोरॉइड नहीं आया तो साइक्लोट्रॉन पूछेंगे, साइक्लोट्रॉन नहीं पूछेंगे टोरॉइड पूछेंगे, वो दोनों भी नहीं पूछा तो एम्पेयर सर्किट लॉ पूछेंगे, नहीं तो बायट सेवर्ट्स लॉ, ये जो इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस, इसलिए मैंने 100% पॉसिबिलिटी रखा उसका। तो अभी साइक्लोट्रॉन क्या चीज है, तो साइक्लोट्रॉन एक ऐसा ये है डिवाइस, ये क्या करता है, इट इज यूज टू एक्सेलरेट चार्ज्ड पार्टिकल्स, इट इज यूज टू एक्सेलरेट चार्ज पार्टिकल। चार्ज पार्टिकल कौन सा होता है, प्रोटॉन,
मोस्टली प्रोटॉन के लिए करते हैं. आर गेटिंग माई पॉइंट? तो अभी क्या होता है, ये जो है साइक्लोट्रॉन. तो यहाँ पे मैं आपको लेक्चर वन और लेक्चर टू में जो पाथ बना के दिया था वो दिखाता हूँ. सपोज मेरा ऐसा मैग्नेटिक फील्ड है, ये मैंने दिखाया आपको, फिर से एक बार बता देता हूँ कैसे क्या आएगा वो. ये मेरा बन गया मैग्नेटिक फील्ड. बस हो गया अभी. और आई हैव टेकन वन पार्टिकल, चार्ज पार्टिकल, और उसको मैंने ऐसा वेलोसिटी दिया. तो देखो अभी बी अंदर है, बी अंदर है, ये कौन सा भी कैसे भी हो जाए नो प्रॉब्लम, मेरा वी है. तो वी क्रॉस बी क्या बन जाएगा, देखो ना, वी क्रॉस बी अंदर जाएगा. तो आपने सीखा है, हमने सीखा है, वेन एवर वी विल ट्राई टू मूव इट, इट विल बी रिवॉल्विंग इन अ सर्क्युलर ऑर्बिट एंड द नेसेसरी फोर्स विल बी योर एफ एम. लॉरेंस फोर्स में सीखा है तो. और फोर्स कैसे लगेगा आपका, एफ इज इक्वल टू क्यू इंटू वी क्रॉस बी, ये आपका फोर्स मिल जाएगा. और ये ऐसे एंटी क्लॉकवाइज में घूम जाएगा. तो यही होता है साइक्लोट्रॉन में. लेकिन आप बोलोगे अगर एक साइकिल कंप्लीट हो गया सर तो पूरा हो गया, आगे उसी पाथ पे घूमेगा. अगर उसी पाथ में घूमेगा तो उसका वेलोसिटी कैसे बढ़ जाएगा, बिकॉज आई वॉन्ट टू एक्सेलरेट ना बेटा, आई वॉन्ट टू एक्सेलरेट दैट. तो अगर मेरे को एक्सेलरेट करना है मतलब आई वॉन्ट टू इंक्रीज इट्स वेलोसिटी, बिकॉज एक्सेलरेशन इज इंक्रीज इन वेलोसिटी विथ रिस्पेक्ट टू गिवन टाइम, इंक्रीज और डिक्रीजिंग. डिक्रीजिंग है तो उसे रिटार्डेशन बोलते हैं, अपन को एक्सेलरेट करना है. अगर एक्सेलरेट करना है तो उसका वेलोसिटी कहीं ना कहीं बढ़ जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे उसका वेलोसिटी तो बढ़ेगा नहीं. तो कहीं पे भी एक आइडिया होता है, क्या होता है आइडिया, के आपका अगर वेलोसिटी बढ़ाना है, v इज इक्वल टू 2 पाई r अपॉन t. तो अगर मैंने टाइम पीरियड को कम किया या रेडियस को बढ़ा दिया, टाइम पीरियड कांस्टेंट रख के, टाइम कांस्टेंट रख के रेडियस ऑफ द पाथ बढ़ा दिया, तो उसका वेलोसिटी बढ़ सकता है ना बेटा. तो दिए हुए टाइम में वो, तो क्या करते हैं एक्चुअल, असल में पार्टिकल को यहाँ लेते हैं और घुमा घुमा के उसको ज़्यादा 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 पाथ में रेडियस कैसे घुमाते हैं इसको. और जब अपन को लगता है कि नाउ इट इज़ हैविंग सफिशियंट एक्सेलरेशन, तो उसको क्या करते हैं, छोड़ देते हैं. तो जो पार्टिकल, और ये क्या है, अगर इस पार्टिकल को डायरेक्टली आपको छोड़ना है, एक्सेलरेट करना है, वो बोल सकते हैं सर सर डायरेक्टली ऑल्सो वी कैन एक्सेलरेट, लेकिन उसको वो एक्सेलरेशन पकड़ने के लिए, वो पार्टिकल है ना, तो ऐसा किसी बीम जैसा पाइप के अंदर वगैरह ऐसा वो असेंबली करना पड़ेगा ना, खुले में तो नहीं कर सकते ना डायरेक्टली. तो समवेयर वी हैव टू डू विद इन द कंट्रोल्ड वे. तो अगर कंट्रोल्ड वे में करना होगा तो आई वॉन्ट वन पाइप और वन असेंबली विच इज थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर लॉन्ग, है ना बेटा. तो अगर मेरे को वो असेंबली नहीं चाहिए थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर लॉन्ग, लेकिन फिर भी छोटी जगह में आई वॉन्ट टू एक्सेलरेट द चार्ज, तो छोटी जगह में अगर उसको एक्सेलरेट करना है तो बेटा इन दैट केस यू हैव टू मूव द सेम इन दैट. तो पहले क्या करते हैं, एकदम छोटी जगह में उसको चालू करते हैं, वो बढ़ने लगता है, बढ़ने लगता है, उसका स्पीड बढ़ने लगता है, और एक टाइम उसका स्पीड इतना होता है तो वो उसको हटा देते हैं. तो ये टेंटेटिव बन गया व्हाट इज एक्चुअली अ साइक्लोट्रॉन. अब इसका सेटअप कैसा होता है देखते हैं. सेटअप में क्या होता है, ये आपका एनसीईआरटी में सब दिया हुआ है, ज़्यादा मैं इसको एम्फसाइज नहीं कर रहा हूँ. दो डीज बनाते हैं ऐसे. अभी मैं आपको पूरा उसका मतलब क्या बोलते हैं उसको 3D में दिखा रहा हूँ.
नहीं तो 2D में दिखाऊं क्या? 2D में दिखाऊं तो ठीक लगेगा। हाँ 2D में ही दिखाता हूँ। ये ऐसे मेटेलिक डीज होते हैं। ठीक है बन गया ना। ठीक है। अरे यार फटाफट तो क्या बनाते हैं और यहां से मैग्नेटिक फील्ड दिखाते हैं। तो ऐसा दिखाते हैं अभी। ये बन गया मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे है? अंदर है, गोइंग इन। तो अभी क्या हो जाएगा? अब यहां से चार्ज को चालू करते हैं। सपोज मैंने मूव करना चालू किया, वो कैसे जाएगा? उसका वेलोसिटी हो जाएगा ना, उसके ऊपर सेंट्रिपिटल फोर्स बन जाएगा और एक सेमी सर्कल वो कंप्लीट करेगा। एक सेमी सर्कल कंप्लीट करेगा। तो अभी अगर अगर मैं और कुछ करता नहीं तो ये क्या करता रहेगा? इसी सेमी सर्कल में घूम, सॉरी ये सेमी सर्कल और यहां का सेमी सर्कल इसी सर्कल में घूमता रहेगा। समझ गए? तो मुझे कुछ करना होगा। आई हैव टू डू समथिंग। तो व्हाट इज दैट समथिंग? दैट समथिंग इज द ऑसिलेटर। तो यहां पे ऑसिलेटर लगाते हैं। ऑसिलेटर लगाने से क्या होता है? इलेक्ट्रिक फील्ड वो देता है, चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड। वो देने से क्या होता है? ये जाता है लेकिन थोड़ा सा उसका पाथ टिल्ट हो जाता है। मतलब यहां आने के बाद वो ऐसे जाना चाहिए ना, ऐसे, तो ऐसे जाता है। इसको मैं डॉट से दिखाता हूँ। अभी इधर आया तो क्या हो जाएगा? बड़ा वाला पाथ बनेगा। ठीक से देखो, यहाँ आने के बाद फिर थोड़ा टिल्ट हो जाता है, यहाँ फिर से सेमी सर्कल, यहाँ पे वही बात, थोड़ा बड़ा बन जाता है। यहाँ आने के बाद थोड़ा फिर से वही सेमी सर्कल, थोड़ा बड़ा बन जाता है। यहाँ आने के बाद अभी क्या हो गया? ये करने से क्या होता है? और सपोज यहां से उसको बाहर कर दिया तो इट इज मेड अप ऑफ टू मेटालिक डीज। ओके, मैग्नेटिक फील्ड इज परपेंडिकुलर टू द सर्फेस ऑफ द डी। मैग्नेटिक फील्ड इज परपेंडिकुलर टू सरफेस ऑफ डीज और ईच हाफ रोटेशन, जो मैंने बताया मैंने आपको, द पार्टिकल गोज ओवर अ सेमी सर्क्यूलर पाथ। सो ईच हाफ रोटेशन व्हाट विल हैपन? द पार्टिकल विल गो ओवर अ सेमी सर्क्यूलर पाथ। तो वो पाथ ये बन जाए और क्या बन जाएगा बेटा? ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड इज यूज्ड टू इंक्रीज द रेडियस ऑफ द सर्क्यूलर पाथ। ये ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये क्या होता है? रेडियस ऑफ द सर्कुलर पाथ इंक्रीज करने के लिए उसको यूज करते हैं। ओके, तो बेटा ये दो तीन पॉइंट आप नोट डाउन कर लो। क्या क्या पॉइंट करना है? इट इज मेड अप ऑफ टू मेटेलिक डीज, ये दो। बाद में मैग्नेटिक फील्ड इज परपेंडिकुलर टू द सर्फेस ऑफ डीज। तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये सर्फेस को परपेंडिकुलर है। तीसरी बात, ईच हाफ रोटेशन द पार्टिकल गोज ओवर अ सेमी सर्कुलर पाथ। ये हाफ रोटेशन है तो पार्टिकल कैसे जाएगा? सेमी सर्कुलर पाथ में चलता जाएगा, है ना बेटा? बाद में क्या है? द ऑसिलेटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड इज यूज्ड टू इंक्रीज द रेडियस ऑफ द सर्कुलर पाथ। ओके, एंड वंस वी गेट द सफिशियंट एक्सेलरेशन वी मे डिटैच द पार्टिकल फ्रॉम द असेंबली। ओके, तो यहां पे क्या आता है? इसका एक ही डेरिवेशन आता है, वो आता है अपन को क्या क्या करने का होता है?
नंबर वन अपन को वी हैव टू फाइंड आउट फ्रीक्वेंसी ऑफ साइक्लोट्रॉन और सेकंड वन टाइम पीरियड. टाइम पीरियड बताओ. तो ऐसा करते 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 वो जाएगा. तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, एफ एम इज इक्वल टू मैग्नेटिक फोर्स कितना हो जाएगा, क्यू इंटू वी क्रॉस पी. तो एफ एम कितना बन जाएगा, क्यू वी बी साइन पाई बाई टू, क्योंकि वी इज परपेंडिकुलर टू बी. तो एफ एम कितना बन जाएगा, क्यू वी बी बन जाएगा. इक्वेशन नंबर वन ये मैंने सिखाया आपको पहले. एंड दिस एफ एम सर्व्स एज अ सेंट्रीपेटल फोर्स. रेडियस कितना लेने का, आर लेने का. तो क्या हम लिख सकते हैं, क्या हम लिख सकते हैं यहाँ पे, ये नोट डाउन करो इसको, इसके बाद में ऊपर लिखता हूँ मैं. देयरफॉर क्या मैं लिख सकता हूँ, क्यू वी बी इज इक्वल टू एम वी स्क्वेयर अपॉन आर. तो क्यू वी बी इज इक्वल टू एम वी स्क्वेयर अपॉन आर लिखा. तो क्या हो जाएगा बेटा, वॉट विल हैपन विद दिस, देयरफॉर माई वी विल गो आउट हियर, वी विल रिमेन, वी विल बी क्यू बी आर अपॉन एम. तो अभी स्पीड कैसे लेते हैं, स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस ट्रैवल्ड अपॉन टाइम टेकन. तो स्पीड को लेते हैं हम वी, डिस्टेंस कितना कंप्लीट करेगा पूरा 2 पाई आर, और टाइम कितना लेगा टी, टाइम पीरियड टी. तो क्या मैं लिख सकता हूं इसको, इंस्टेड ऑफ दिस क्या मैं लिख सकता हूं, v इज इक्वल टू 2 पाई आर अपॉन टी. Therefore, T is equal to 2 pi R upon V. तो V कितना है अपना, QBR upon M. So it will be 2 pi R upon QBR upon M. तो मेरा T कितना बन गया बेटा, T बन गया 2 pi R M upon QBR. तो पूरे के लिए 2 pi M upon QB. तो मेरा कितना बन गया, टाइम पीरियड 2 pi M upon QB. वो बन गया इंडिपेंडेंट ऑफ द रेडियस. So time period of the oscillating particle is independent of the radius. So T बन जाएगा 2 pi m upon QB. ये कब किसके लिए है, for complete rotation, complete circle बोलते हैं. अगर आपको सेमी सर्कल चाहिए तो 2 pi हटा दो, आधा आधा ले लो, 2 pi r का आधा कितना pi r, तो r कैंसिल हो जाएगा, pi m upon QB. ये किसके लिए लेते हैं हम, फॉर हाफ सर्कल. तो फ्रीक्वेंसी कितना बन जाएगा, तो फ्रीक्वेंसी बन जाएगा, फ्रीक्वेंसी विल बी एफ इज इक्वल टू 1/T, दैट इज 1/दिस. सो पहले ये लेते हैं, क्यू बी अपॉन 2 pi m. सो एफ कितना बन गया मेरा, क्यू बी अपॉन 2 pi m. सो बेटा इन दिस वे वी कैन फाइंड आउट द frequency of the cyclotron. So beta, let me recall everything whatever I have taught you. Pehle aap isko note down kar lo. Kya beta, abhi hum isko fir se ek baar dekhte hain aur baad mein I will stop my lecture. Okay, to humne kya kya dekha beta, cyclotron ye aisa ek device hai. So cyclotron is a device which is used to accelerate the charged particle. Okay. Now we have to accelerate the charged particle. Maine bola tha, we will not be able to accelerate it along the line linearly. To kahin pe usko circle mein oscillate karna chahiye. Lekin ek hi circle mein oscillate karenge, then we will not be able to increase its velocity. To wo karne ke liye humne assembly banaya. क्या क्या बनाया, मेटालिक डिस्क लिया डी, मैग्नेटिक फील्ड लिया, मैग्नेटिक फील्ड कैसे लिया, परपेंडिकुलर टू द सरफेस ऑफ द डिस्क लिया, एक पार्टिकल इधर रखा, मेरा पार्टिकल को वेलोसिटी दिया, इनिशियली थोड़ा वेलोसिटी देना पड़ता है, वो डायरेक्टली नहीं, वो उसके लिए कुछ कुछ टेक्निक यूज करके उसको थोड़ा सा वेलोसिटी देते हैं, जैसे पूरा आग लगाने के लिए एक माचिस की तीली डालते हैं चालू करने के लिए, बाकी वो होता है पेट्रोल डीजल वगैरह कुछ है वो जल जाता है सब, लेकिन उसको जलने के लिए तो आग लगता है.
तो वो लगाने के लिए हम माचिस जलते हैं, वैसे ही थोड़ा सा उसको वेलोसिटी देने के लिए थोड़ा सा उसको डेविएट करते हैं। डेविएट हो जाने के बाद क्या होता है, वो घूमने लगता है। इधर मैग्नेटिक फील्ड है तो V क्रॉस B, तो V क्रॉस B हर टाइम वो क्या हो जाएगा, अंदर हो जाएगा, तो पार्टिकल सेमी सर्कल ट्रेस करेगा। अभी अगर मैंने उसको डेविएट नहीं किया आगे, तो इट विल बी हैविंग द सेम सर्कल। इसीलिए ऑसिलेटर होता है, इलेक्ट्रिक ऑसिलेटर होता है। इलेक्ट्रिक ऑसिलेटर क्या करता है, इसका पाथ से उसको थोड़ा डेविएट करता है। एक सिंपल है, अगर ये पार्टिकल ऐसे जा रहा है ऊपर से, ये पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल, ऊपर से अगर निगेटिव चार्ज है तो क्या हो जाएगा, अट्रैक्ट हो जाएगा। तो ये ऐसे जा रहा है तो ऐसे होता है, तो यहाँ से इधर जाना था, थोड़ा उसको डिलीट किया तो आगे जाएगा। आगे जाने के बाद क्या होता है, वो बड़ा वाला सर्कल ट्रेस करा। इन दैट वे इट विल बी ऑसिलेटिंग, इट विल बी रिवॉल्विंग इन द सर्कल ऑफ इंक्रीजिंग रेडियस। तो ये इंपॉर्टेंट है, साइक्लोट्रॉन में क्या होता है, पार्टिकल रिवॉल्व्स इन अ सर्कल ऑफ इंक्रीजिंग रेडियस। कैसे होता है, पार्टिकल क्या होता है, रिवॉल्व होता है, कैसे होता है, इन अ सर्कल ऑफ इंक्रीजिंग रेडियस। और उसके लिए कैलकुलेशन कैसे बनाने का, तो मैंने बोला था आपको क्या करना होगा, फोर्स मैग्नेटिक दैट विल बी, मैंने अभी आपको बताया, बताने का जरूरत नहीं है। मैग्नेटिक फोर्स Q V क्रॉस B वो आता है, क्यू वी बी विल बी इक्वल टू एम वी स्क्वायर अपॉन आर। उससे आपको वेलोसिटी मिलेगा, वेलोसिटी मिलने के बाद यू कैन फाइंड आउट द टाइम पीरियड ऑफ द साइक्लोट्रॉन। दिस इज फॉर कंप्लीट सर्कल, टाइम पीरियड फॉर द साइक्लोट्रॉन, फॉर द हाफ सर्कल, कोई कोई इसको हाफ सर्कल यूज़ करते, कोई कोई पूरा सर्कल के लिए यूज़ करते। आपको अगर चाहिए फ्रीक्वेंसी दैट इज 1/T, देन दैट विल बी क्यू बी अपॉन 2πm। दैट्स अ थिंग फॉर द साइक्लोट्रॉन। एंड इन दिस वे बेटा वी हैव कम्प्लीटेड अवर सिलेबस ऑफ दिस चैप्टर, वी हैव कम्प्लीटेड दिस चैप्टर। अभी इसके बाद आपको जो कुछ क्वेरी है, वी विल बी ट्राइंग टू सॉल्व योर ऑल क्वेरीज। जैसे आप डाउट में भी पूछते हो, लेकिन आई हैव ऑब्जर्व दैट एट द टाइम ऑफ डाउट्स मेनी स्टूडेंट्स आर आस्किंग द क्वेश्चन रिगार्डिंग टू टॉपिक 1, टॉपिक 2, टॉपिक 3। तो बेटा वैन यू विल आस्क द डाउट फॉर द टॉपिक 4, बिकॉज द एग्जाम विल बी देयर फॉर टॉपिक 4 नाउ मेजर टेस्ट। तो आपको वो मेजर टेस्ट में टॉपिक 4 का भी पढ़ाई करना पड़ेगा। तो मेरे को लगता है अभी मैं आपको शीट ना दे दूँ तो पढ़ाई नहीं करोगे, तो कल से बन जाएगा अपना वेरी ग्रेट सेशन। ग्रेट मतलब आपको अच्छा लगता है ना, प्रॉब्लम सॉल्विंग। सो फ्रॉम टुमारो वी विल स्टार्ट द PS। मैं देखूंगा कितना टाइम मेरे हाथ में है उतना, नहीं तो मैं एडिशनल वीडियो बना के रखूंगा प्रॉब्लम सॉल्विंग के, वो एडिशनली आपको दे सकता हूँ। तो कल के लिए आपको मैं एडिशनल वो प्रॉब्लम सॉल्विंग का शीट देता हूँ, बिकॉज टुमारो इज़ द संडे एंड यू विल नॉट हैव एनी वर्क, सो वी मस्ट गिव यू सम वर्क। सो संडे के लिए मैं आपको एक शीट दे के रखूँगा। इफ टाइम परमिट्स मी, इफ पॉसिबल आई विल बी हैविंग सम स्मॉल सेशन फॉर द शीट, वो मैं आपको मंडे को एक्स्ट्रा दे दूँगा, अगर मुझे लगता है कि सिलेबस हो गया है। लेकिन वी मस्ट टेक द प्रॉब्लम्स एडिशनली, देन आई विल बी सर्विंग यू सम स्मॉल स्मॉल प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस ऑल्सो। तो आपको क्या करना है, आपको जो शीट मिलने वाला है आज ही देता हूँ आपको, इसके साथ ही देता हूँ आपको जो शीट मिलने वाला है, यू हैव टू गो थ्रू द शीट एंड यू हैव टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स अकॉर्डिंगली विदाउट एनी हेजिटेशन, एंड आई मस्ट गेट दैट शीट टू बी कम्प्लीट। तो उसमें मैं ऐसा करूँगा कि सब पॉइंट के ऊपर यू विल बी हैविंग द प्रैक्टिस, एंड नेक्स्ट एग्जाम आई एक्सपेक्ट यू, आई एक्सपेक्ट फ्रॉम यू गुड मार्क्स। सो अगेन एंड अगेन जैसे मैं बोलता हूँ, डू स्टडी हार्ड, ठीक से पढ़ाई करो, अपना काम ठीक से करो, नोट्स आपका कंप्लीट करो, जो जो मैंने प्रॉब्लम लिया है उसका स्टडी करो, मेरा लेक्चर फिर से देखते देखते आप अपना स्टडी कंप्लीट करो, NCERT का रीडिंग करो और बाकी कुछ नहीं। सो थैंक्स अ लॉट, सो विश यू हैप्पी लर्निंग, अच्छा पढ़ाई करो, अच्छा करोगे अच्छा हो जाएगा। ओके, बाय बाय।